और बहुत बार आपको किक मारनी पड़ती है या सेल्फ आपको बहुत बार अपना बाइक को स्टार्ट करने के लिए सेल्फ देना पड़ता है। वो केमिकल जिससे आपकी बाइक सिर्फ 2 या 3 सेल्फ में या 2 या 3 किक में स्टार्ट हो जाएगी। देखिए मैंने इग्निशन ऑन किया है इसका, एक सेल्फ मारूंगा बाइक स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों, अगर सुबह सुबह आपको भी प्रॉब्लम होती है और बहुत बार आपको किक मारनी पड़ती है या सेल्फ आपको बहुत बार अपना बाइक को स्टार्ट करने के लिए सेल्फ देना पड़ता है और उसके कारण आपकी बैटरी भी डाउन होती है और आपकी बाइक स्टार्ट नहीं होती है, तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा रामबाण इलाज लेकर आया हूँ जो बिल्कुल फ्री का एक जुगाड़ होने वाला है। आपको कहीं मैकेनिक के पास नहीं जाना है, आपको बाइक के इंजन में या उसके टैंक में, पेट्रोल टैंक में कोई केमिकल नहीं डालना है। बिल्कुल फ्री का जुगाड़ है और सिर्फ 1 या 2 मिनट के अंदर अंदर आपकी बाइक स्टार्ट हो जाएगी। मॉर्निंग में चाहे कितनी भी ठंड हो, कोई सी भी बाइक हो, अगर आपको ये दिक्कत है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इस वीडियो से अगर आपका हेल्प होता है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। ऐसी हेल्पफुल वीडियो और मैं आगे बनाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या है वो तरीका, क्या है वो फ्री का जुगाड़ जिससे कि हम अपनी बाइक को सिर्फ 1 या 2 किक में या 1 या 2 सेल्फ में मॉर्निंग के टाइम पे विंटर में स्टार्ट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं। वो केमिकल जिससे आपकी बाइक सिर्फ 2 या 3 सेल्फ में या 2 या 3 किक में स्टार्ट हो जाएगी। देखिए हम देख लेते हैं, आपको दिखा देते हैं। एक मग्गा है, मग्गे के अंदर देखिए केमिकल है। इस केमिकल का नाम है H2O, मीन्स ये है पानी। बिल्कुल उबलता हुआ गर्म पानी आपको लेना है। एक मग्गा या फिर आधा मग्गा भी आप ले सकते हैं, वो भी सफिशिएंट होगा। एक मग्गा आपको पानी लेना है और अपने बाइक के इंजन पर देखिए, ये इंजन है बाइक का, यहाँ पर ये इंजन है बाइक का। आपको बाइक के इंजन में ऐसे पानी को डालना है, यहाँ पर इस तरह से ऐसे आपने डाल देना है पूरे पानी को इंजन में। और उसके बाद आपको अपनी बाइक का सेल्फ मारना है। मैं गारंटी आपको एश्योर करता हूँ कि 1 या 2 सेल्फ में या 1 या 2 किक में आपकी बाइक स्टार्ट हो जाएगी। देखिए मैंने बाइक को हाथ नहीं लगाया है पानी डालने के बाद, सिर्फ मैं चाबी ऑन करूँगा। देखिए मैंने इग्निशन ऑन किया है इसका, एक सेल्फ मारूँगा बाइक स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए, ये एक ऐसा रामबाण इलाज है जो मैंने भी काफ़ी सर्च किया, जैसे कि आपने सर्च किया होगा। मैंने भी काफ़ी सर्च किया, मुझे कोई भी सा सोल्यूशन समझ में नहीं आ रहा था। मैकेनिक को भी मैंने दिखाया था तो मैकेनिक ने भी कहा कि इसमें ऑटोमेटिक चोक है, या मैं सुबह सुबह बाइक में जो चोक लेना पड़ता है उसके बाद भी बाइक कई बार स्टार्ट नहीं होती है। तो दोस्तों ये था मेरा रामबाण इलाज, जिससे कि आप कोई भी बाइक हो सर्दी के सीज़न में 1 या 2 सेल्फ में या किक में स्टार्ट कर सकते हैं। आपको और ज़्यादा परेशान नहीं होना पड़ेगा उसके लिए। और दोस्तों, अगर ये सॉल्यूशन आपके लिए काम करता है, ये तरीका, ये फ्री का जुगाड़ आपके लिए काम करता है, आपकी बाइक स्टार्ट हो जाती है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जो ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों।